जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। उज्जैन भूमि में एक विक्रांत भैरव करके मंदिर है, जो अष्ट भैरव में से एक भैरव है। विक्रांत भैरव 3 स्वरूप में अलग अलग दर्शन देते हैं, बटुक भैरव, तेजस भैरव और विक्रांत भैरव। बटुक भैरव बाल स्वरूप में दर्शन देते हैं, लोगों की दरिद्रता दूर करने के लिए उनका स्वरूप माना जाता है। तेजस भैरव जो है वो लोगों की तंत्र मंत्र की काट के लिए, उनसे मुक्ति दिलाने के लिए लाभदायक होते हैं। और विक्रांत भैरव तंत्र मंत्र की सिद्धियों के लिए प्रख्यात है और तंत्र मंत्र की सिद्धियों के लिए सहायक होते हैं। हर हर महादेव।